आजर मुख्य खबर स्थलभाग न छुई चलीगला बात्या आज स्वाभाविक हेब पाग समुद्र भितर बात्या जवात दुर्बल हो उपकूल जिलागुड़िक वर्षा कर शेष में पश्चिमबंग आड़ को मुहाईगला समुद्र भितर बात्यार रूप नेबा से भितर ही तीव्र अवपात और पर केवल अवपात अर्थात साधारण डिप्रेसन रे परिणत होइछे। तबे बात्या एभली द्वंद्व सृष्टि करथिला जार सठिक पूर्वानुमान संभव हो पारि नथिला। पाणीपाग विज्ञानी मैंने यहाँ नहीं द्वंद्वे पड़ जाते तेज उपकूल इलाकार लगाण वर्षा कारण व्यापक फसल नष्ट होइछे। जो पुरी रे काली बात्यार भय थिला सेठारे लोके अपराह्न बाहर को बाहरी बात्या पाकर मजा नहीं। रविवार मध्याह्न पुरी अंचल में बात्या जोवात माड़ कर पूर्वानुमान करा किंतु अपराह्न पुरी समुद्र कूलर दृश्य संपूर्ण अलग था। लोके समुद्र कूलर मजा नहीं कारण बात्या भय संपूर्ण दूर हो जाता। परवर्ती खबर फसल उजाड़ीदेला जोवात पानी रे फासुछि पाचिला धान बात्या जोवात जो पिपिली अंचल में व्यापक फसल हानि होइछे। बात्या प्रभाव में शुक्रवार अपराह्न रविवार मध्याह्न पर्यंत वर्षा लागि रहिबा फल शह शह हेक्टर जमी में पाचिला धान एवं पानी रे फासुथिबा परिलक्षित होइछे। पिपिली और यार आखपाख अंचल में कराଯାଇଥିବା अधिकांश पनीपरिबा चाष संपूर्ण उजुड़ी जाइथिबा सूचना मिलिछे। बात्या जनित लगाण वर्षा जो फूलकोबी कलरा बिलाती बाइगण पटल जह्नी झुडंग बीन लंका शाग आदि फसल व्यापक क्षयक्षति होइथिबार सूचना मिलिछे। वर्षा जो छतु चाष और फूल चाष व्यापक भाव में क्षतिग्रस्त होइछे। धान समेत पनीपरिबा चाष उजुड़ी जिबा जोगु चाषी आर्थिक मेरुदंड उपर प्रतिकूल प्रभाव पकाइथिबार सूचना मिलिछे। परवर्ती खबर ओडिशा रे ओमिक्रॉन आक्रांत चिन्हट होई नाही तथापि सतर्क रुह सारा विश्व में कोरोना भाइरसर नुआ भेरिएंट ओमिक्रॉन भय सृष्टि करिछे। ओडिशा रे मध्य ओमिक्रॉन को नहीं राज्य सरकार प्रस्तुति आरंभ करिसेंती। ओमिक्रॉन आक्रांत देशगुड़िकरू फेरुथिबा लोकंक प्रति विशेष दृष्टि दियाजाउथिबा जनस्वास्थ्य निर्देशक निरंजन मिश्र कहिसेंती। से कहिसेंती नियमित भाव में बाहर राष्ट्ररू आसुथिबा लोकंक तर्जमा कराଯାउछे। केते लोक राज्य को आसुछंती सबु जिला मानकु अवगत कराଯାउछे। बाहर आसुथिबा लोकंकु चिन्हट करी सेमानकु संगरोधरे रखिबाकु जिलापाल मानकु निर्देश दिया जाइछे। 7 दिन क्वारंटाइन रे रहिबा परे 8म दिन रे समानकर टेस्टिंग कराजिबो। पॉजिटिव बाहरिले जीनोम सिक्वेन्सिंग मध्य कराजिबो। ए प्रक्रिया आरंभ होई सारिछे। श्री मिश्र कहिसेंती एपर्यंत हम राज्य में कोनोसी ओमिक्रॉन संक्रमित चिन्हट होई नाहंती जेहेतु अन्य राज्य में ओमिक्रॉन थिबा जणा पड़िछे तेणु आमको बे सतर्क रहिबाकु पड़िबो। परवर्ती खबर आंदोलन छाड़िया सह आलोचना करिबा चाषी नेता डाकिले साहा 3टी नूतन कृषि आईन को रद्द करने वर्ष धरी चली अभियान सफलता पर बाकी प्रसंग में आलोचना गतकाली राति केंद्र गृहमंत्री अमित शाह चाषी नेता आह्वान करते। अवसर में चाषी पक्षर 5 जणिया पैनल सरकार सह आलोचना करने को स्थिर होइछे। वर्तमान चाषी मैंने एमएसपी वृद्धि और आंदोलनकारी चाषी विरोध में मामला प्रत्याहार प्रतिवाद जारी रखिंटे। चाषी नेता युद्धवीर सिंह अनुसार यह प्रसंग में आलोचना गतकाली चाषी नेता आह्वान करते अमित शाह। से कहते जे कृषि आईन को प्रत्याहार कर तेणु जारी रही आंदोलन समस्यार समाधान पर सरकार चाहते। ए बाबद चाषी पक्षर एक कमिटी सरकार सह आलोचना अमित शाह कहते। तेणु आम ए बाबद एक कमिटी गठन करी चाषी नेता युद्धवीर सिंह कहते। चाषी मानकर विभिन्न दाबी को नहीं डिसेम्बर 7 तारिख में सरकार सह आलोचना स्थिर होता से कहते। जदि आलोचना फलप्रद हुए तेज चाषी मैंने सीमारू आंदोलन प्रत्याहार करने से कहते। परवर्ती खबर जातीय हार तुलन में राज्य में कोविड संक्रमण स्थिति भल स्वास्थ्य निर्देशक ओडिशा रे कोविड टेस्टिंग ठीक भाव में हेउनाई बोली राज्य को केंद्र स्वास्थ्य सचिव चिठी प्रसंग में राज्य स्वास्थ्य विभाग पक्षर स्वास्थ्य निर्देशक प्रतिक्रिया रखिंटे। से कहते जातीय हार तुलन में राज्य में कोविड संक्रमण स्थिति भल अच्छे संदिग्ध संक्रमित ट्राकिंग नियमित चालू रही राज्य में टेस्टिंग धार्य लक्ष्य अनुसार होउछे। वर्षा कारण किसी परिमाण में कमिछे। नवेम्बर मासरे पॉजिटिव रेट भारत 1.1% थिला बेले राज्यर 0.4% प्रति लक्ष्य कोविड टेस्टिंग देश में प्रति लक्ष्य हाराहारी 2685 रही बेले ओडिशा 4542 अच्छे। से मृत्युहार जातीय स्तर में गतकाली ओडिशार 6टी जिला ढेंकानाल कंधमाल नवरंगपुर अनुकूल केन्दुझर और बलांगीर केस लोड अधिक रही। ओमिक्रॉन को नहीं WHO किंबा आंतर्जातिक स्तर में से कौन सांघातिक होबार सूचना मिलना एवं भी टेस्टिंग ट्राकिंग और ट्रिटमेंट को गुरुत्व दि जाउछे। परवर्ती खबर झरकार मारुछे वर्षा पानी छटिका छता तले चली रोकी सफा। झरकार मारुछे वर्षा छटिका आ छता तले चली रोकी सफा। एक घटना कि उपांत अंचल नुहे यह आसी उपकूल ओडिशारू पुरी जिला गोपगोष्ठी स्वास्थ्य केन्द्र आसी घटना स्मार्ट स्वास्थ्य सेवार असल चेहरा पतारे पकाइछे। झरकार कपाट नथिबा बेले डाक्तरखाना भितर को मारुछे वर्षा पानी छटिका। चट्टाण में पानी पड़ुवा बेले ठंडा पवन रोगी को अस्तव्यस्त करुछे। सूचना मुताबक जड़े महिला रोगी ज्वर में पीड़ित हुई डाक्तरखाना को आसिथिबा बेले सालाइन दिया जाइथिला। पानी छिटिका मारिपारू तांको मुंड उपर एक छटा रखा जाइथिले भी झरका पटु पानी छिटिका मारिपा सह ठंडा पवन को डाक्तरखाना कर्मचारी रोकी पारि नथिले। एभली घटना पर राज्यर स्वास्थ्य सेवा उपर एक बड़ा प्रश्नवाची सृष्टि करिछे। परवर्ती खबर आज आसुसंती पुतिन भारत रूस मध्य स्वाक्षरित एकाधिक राजीनामा
रूस राष्ट्रपति व्लादिमिर पुतिन आज अर्थात डिसेम्बर 6 तारिख में भारत गस्तरे आसुछन्ते। तांकरी गस्त काल में भारत और रूस मध्य सहयोग अधिक मजबूत करने को प्रतिरक्षा वाणिज्य और पुंजीनिवेश शक्ति और प्रजुक्ति आदि क्षेत्र में एकाधिक राजीनामा स्वाक्षरित होगा कार्यक्रम रही। सरकारी सूत्रରୁ କୁହାଯାଇଛି ଯେ ପୁତିନ ଏବଂ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ମୋଦିଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଶିଖର ବୈଠକ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହେବା ସହିତ ଦୁଇ ଦେଶର ପ୍ରତିରକ୍ଷା ଏବଂ ବୈଦେଶିକ ମନ୍ତ୍ରଣାଳୟ ସ୍ତରରେ ମଧ୍ୟ ଦ୍ୱିପାକ୍ଷିକ ଆଲୋଚନା ଅନୁଷ୍ଠିତ ହେବ। ଏଥିରେ ଆଫଗାନିସ୍ତାନ ପ୍ରସଙ୍ଗ ସହିତ ଲସ୍କର ତୋୟବା ଏବଂ ଜୈଶ ଇ ମହମ୍ମଦ ଭଳି ଆତଙ୍କୀ ସଂଗଠନରୁ ଭାରତ ପ୍ରତି ଲଗାତାର ସୃଷ୍ଟି ହେଉଥିବା ବିପଦ ବୈଷୟିକ ସ୍ଥାନ ପାଇବା ଆଶା କରାଯାଉଛି। ଶିଖର ବୈଠକ ପରେ ଏକ ମିଳିତ ବିବୃତ୍ତି ପ୍ରକାଶ ପାଇବ। परवर्ती खबर सर्जिकल स्ट्राइक करी मोदी सरकार सीमापारी अनुप्रवेशर ठिकाना जवाब देइछन्ते अमित शाह। सर्जिकल स्ट्राइक करी नरेंद्र मोदी सरकार देश सीमांतर हेउथिबा जेकोनसी अनुप्रवेशर त्वरित ठिकाना जवाब देइछन्ते बोली काली केंद्र गृहमंत्री अमित शाह कहिछन्ते। काली राजस्थान जैसलमेर रे बीएसएफ 57तम राइजिंग डे पालन अवसर में अभिभाषण देई केंद्र गृहमंत्री अमित शाह आउरी मध्ये कहिछन्ते जे सेना को विश्वर श्रेष्ठ वैषयिक ज्ञानकौशल जोगाई देबा हेउछि सरकारक गुरुत्वपूर्ण प्रतिबद्धता। भारत आंटीड्रोन टेक्नोलोजी विकास करुछे एवं खूब शीघ्र निरापत्ता बल को जगै दिज्व। केंद्रीय निरापत्ता एजेन्सी कहवानुसार 2019 धारा 370 उच्छेद होगा पर पाकिस्तान पोस्ट अंचल केतक संवेदनशील अंचल में ड्रोन्स और अचिना उड़ंता वस्तु देखा देउछे। सूचनायोग्य प्रथम थर पर जैसलमेर में बीएसएफ राइजिंग डे पालन कराଯାଉଛି। यह अवसर में गृहमंत्री सीमा सुरक्षा बल जवान मानक पदक प्रदान करिसेंते। परवर्ती खबर दिल्ली में प्रथम ओमिक्रॉन आक्रांत चिन्हट भारत में पंचम। दिल्ली में कोरोना भाइरस प्रथम ओमिक्रॉन वेरिएंट मामला चिन्हट होइथिबा कथा आज दिल्ली स्वास्थ्य मंत्री स्वतंत्र जैन सुनिश्चित करी कहिसंते। टांजानिया फेरिथिबा उक्त रोगी को जातीय राजधानी स्थित लोकनायक जयप्रकाश नारायण हस्पिटाल रे भर्ती कराଯାଇଛି। स्वास्थ्य मंत्री जैन कहिसंते एबे सुधा कोविड-19 पॉजिटिव बाहरिथिबा 17 जन व्यक्ति को लोकनायक जयप्रकाश नारायण हस्पिटाल रे भर्ती कराଯାଇଛି। सेमानकठारु संक्रमित 12टी नमूनार जीनोम सिक्वेन्सिंग कराଯାଇଛି। 12टी नमूनार गोटी ओमिक्रॉन वेरिएंट बोली जଣା पड़िছে। से आउरी मध्य कहिसंते जे ओमिक्रॉन द्वारा प्रभावित देशगुड़िकर आसुथिबा विमान गुड़िक निषेध कराଯିबा उचित। एहाकु मिसई भारत में ओमिक्रॉन संक्रमितक संख्या 5 रे पहुंचीছে। ए सप्ताह प्रारंभ में कर्नाटक गुजरात और महाराष्ट्र में 4टी ओमिक्रॉन वेरिएंट मामला चिन्हट होइथिला। परवर्ती खबर एससीबी नवीकरण प्रकल्प पर कार्यकारी कमिटी अनिल सामल अध्यक्ष 2023 सुधा सरीब। एससीबी मेडिकल कॉलेज और हस्पिटाल नवीकरण प्रकल्प निरीक्षण अन्य आवश्यकता पूरण करने राज्य सरकार पक्षर एक प्रकल्प कार्यकारी कमिटी अर्थात पीआईसी गठन कराଯାଇଛି। सीडी अध्यक्ष अनिल कुमार सामल यह कमिटर मुख्य थिबा बेले ओडिशा ब्रिज एंड कंस्ट्रक्शन कॉर्पोरेशन अर्थात ओबीसीसी परिचालन निर्देशक यार आवाहक सदस्य भाव में नियुक्त होइछन्ते। एहा व्यतीत केन्द्रांचल आरटीसी पूर्त विभाग स्वतंत्र सचिव डीएमटी कटक जिलापाल कटक डीसीपी सीएमसी कमिश्नर एससीपी अध्यक्ष अधीक्षक मुख्यचंत्री अर्थात कोठा मुख्यचंत्री अर्थात रास्ता बाटको परिचालन निर्देशक ओपीटीसीएल परिचालन निर्देशक ओपीटीसीओटीएल मुख्य कार्यनिर्वाही अधिकारी जलसंपदा मुख्यचंत्री कमिटर सदस्य भाव में रही। सूचनायोग्य 2023 सुधा यह प्रकल्प शेष करने को लक्ष्य धार्य कराଯାଇଛି। परवर्ती खबर समस्त टीकाकरण बाध्यतामूलक कला पुडुचेरी। केन्द्र शासित अंचल पुडुचेरी रे प्रशासन रविवार समस्त कोविड-19 टीकाकरण बाध्यतामूलक करिছে। यह अविलंब लागू कराଯିବ। पूर्व कोविड-19 महामारी विपक्ष टीकाकरण अभियान में योग्य व्यक्ति टीकाकरण क्षेत्र में पुडुचेरी केन्द्र शासित प्रशासन व्यापक पदक्षेप ग्रहण करथिला। 100% टीकाकरण लक्ष्य हासिल करने निमंते सबमते उद्यम कराଯିବ ବୋଲି शनिवार दिन पुडुचेरी उपराज्यपाल तामिलिसाई सौंदरराजन कहिथिले। निकटवर्ती रेड्डियापालम पड़िथिबा एक स्वतंत्र कैंप परिदर्शन करने सह राज्यपाल त्वरातर बोली लोकमानंकु टीका नेबा पई परामर्श देइथिले बोली एक प्रेस विवृत्ति जଣା पड़िছে। भूताणु विपक्ष अभियान चलाइथिबा स्वेच्छासेवी प्रतिष्ठान गुड़िकर भूमिका को उपराज्यपाल खूब प्रशंसा करथिले। परवर्ती खबर चिंता बढ़ाइले विदेश फेरंता निखोज। देश में ओमिक्रॉन प्रजाति चिन्हट होगा पर विदेश फेरंता को नहीं चिंता बढ़ी। प्राय 10टी राज्य में विपद प्रवण राष्ट्र आसिथिबा अनेक यात्री किसी खोज खबर मिलूना। अनेक यात्री कोविड टेस्ट न करबा एवं क्वारंटाइन नियम पालन न करी रहिबा अत्यंत चिंतार कारण होइছে। उत्तर प्रदेश विराट को विदेश फेरिथिबा 300 जन यात्री मध्य 13 जन भूल ठिकाना एवं भूल मोबाइल नंबर दे निखोज हो जाइछन्ते। एमानक मध्य 7 जन दक्षिण आफ्रिका फेरिछन्ते। सेपरि दक्षिण आफ्रिका फेरिथिबा 10 जन यात्री बेंगालुरु निखोज हो जाइछन्ते। दिल्ली में 12 जन संदिग्ध ओमिक्रॉन आक्रांत चिकित्सित होउछन्ते। एमानक मध्य 8 जनक रिपोर्ट पॉजिटिव आसिছে। गतकाली विपद थिबा राष्ट्ररू जड़े शिशु समेत 2 जन अंतर्जातीय यात्री चेन्नई विमानबंदर में पहुंची थिबा बेले समानक रिपोर्ट पॉजिटिव आसिছে। समानक नमूना को जीनोम सिक्वेन्सिंग पई मध्य पठा जाइছে। सेपरि गतकाली जयपुर एक परिवार रे 9 जन कोरोना संक्रमित होइछन्ते। उक्त परिवार 4 जन निकटरे दक्षिण आफ्रिका फेरिछन्ते।
परवर्ती खबर ब्राउन सुगर पर जलेश्वर में कायम लाउछि कंचई बेपार भुवनेश्वर जलेश्वर पश्चिमबंग जाए लंबिछि चर ब्राउन सुगर कारबार पर चर्चार जलेश्वर अंचल में कंचई बेपार कायम लाउछि दक्षिण ओडिशा भुवनेश्वर और सेठारु जलेश्वर को कंचई अणाजिबा पर भद्रक बालेश्वर मयूरभंज समेत पड़ोसी राज्य पश्चिमबंग को चोराचालाण हेउछे एहा पछरे एक स्वतंत्र राकेट काम करुछे राकेटर 2 जण मास्टरमाइंड भुवनेश्वर में रही पूरा ओडिशा और पश्चिमबंग को सेमानक एजेंट जरिया गंजेई चालाण करुछन्ति ए राकेट जलेश्वर 6 जण चोरा कंचई बेपारी सामिल थिबा बेले ସେମାନେ ଜଳେଶ୍ୱରର ଛାଡେଶ୍ୱରପୁର ଶାସନବାଡ଼ ରାଜପୁର ଓ ଲଖଣ୍ଡ ଟୋଲଗେଟ୍ ପଚାର ଅଞ୍ଚଳରେ ଗଞ୍ଜେଇ କାରବାର କରୁଥିବା ଜଣାପଡ଼ିଛି ଜଳେଶ୍ୱରରେ ପ୍ରତିଦିନ 10 କ୍ୱିଣ୍ଟାଲ ପାଖାପାଖି ଗଞ୍ଜେଇ କାରବାର ହେଉଛି ଏହିସବୁ ଗଞ୍ଜେଇ 22 ଚକିଆ ଟ୍ରକରେ କନ୍ଧମାଳ ଫୁଲପାଣି ଗଜପତି ରାୟଗଡ଼ା ମାଲକାନଗିରି କୋରାପୁଟ ଆଦି ଜିଲ୍ଲାରୁ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଅଣାଯାଉଛି परवर्ती खबर रेफेन्सा ईस्ट वेस्ट 2 ऐतिहासिक छात्रावास को 100 पुरिला ऐतिहासिक रेफेन्सा विश्वविद्यालय 2 सर्वपुरातन छात्रावास ईस्ट और वेस्ट हॉस्टल ए 2 ऐतिहासिक छात्रावास शतवार्षिक समारोह पालन करने जाउछंती डिसेंबर 24 और 26 तारिख रे रेफेन्सार मूलकोठा सहित जोड़ी होई रहिथिबाई 2टी हॉस्टल अनेक ऐतिहासिक घटनार मुख साक्षी गोटे समय 2टी हॉस्टल थिले साहित्य संस्कृति और राजनीतिर अंतुड़ीशाल ए 2टी हॉस्टल रे छात्र जीवन काटिथिबा अनेक दिग्गजक कहानी को नहीं राज्यर इतिहास भी समृद्ध 2 हॉस्टल 100 वर्ष पूर्ण करने जाउथिबा बेले पुरातन अंतेवासी जरिए पुराना दिन उल्लेखनीय अनुभूति और प्रसंग को वर्तमान पीढ़ी निकट में जीवंत करने संवादर स्वतंत्र प्रयास परवर्ती खबर रेकर्ड संरक्षण पर हाइकोर्ट गुरुत्वपूर्ण पदक्षेप रही 200 वर्ष तलर रेकर्ड ओडिशा हाइकोर्टर रेकर्ड रूम में रही प्राय 200 वर्ष तलर नथी ब्रिटिश अमलर अदालत रेकर्ड गुड़िक एवं असंपूर्ण अक्षत अवस्था रही अन्य हाइकोर्टर निर्देशनामा संपर्कित नथी रेकर्ड रूम में अच्छे देशर अदालत गुड़िक पेपरलेस व्यवस्था लागू व्यापक पदक्षेप ग्रहण बेले अदालत रेकर्ड सब आधुनिक ज्ञानकौशल व्यवहार कर संरक्षित प्रतिवर्ष हाइकोर्टर प्राय 1 लाख मामला रुजु होता बेले 85,000 मामलार राय प्रकाश पाउछे एभली स्थिति में प्रतिवर्ष रेकर्ड संख्या बढ़ी चली अदालत रेकर्ड संरक्षण पर आधुनिक ज्ञानकौशल प्रयोग कर पदक्षेप नि हाइकोर्टर रेकर्ड रूम डिजिटाइजेशन सेंटर ओडिशा जुडिशियल एकाडेमी तथा नवनिर्मित ओडिशा राज्य आईन सेवा प्राधिकरण कोठा निकट में प्रतिष्ठा कर 2021 सेप्टेम्बर 11 सुप्रीमकोर्टर विचारपति तथा ई कमिटी अध्यक्ष जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ यही आरआरटीसी को उद्घाटन करथिले परवर्ती खबर जनवरी में आसपे कोरोनार तृतीय लहर दैनिक केस 1.5 लाख हेब कोरोनार नुआ भेरिएंट ओमिक्रॉन को नहीं पूरा देश में बढ़ी विपद यह बाजिছে सतर्क घंटी बढ़ी कोरोनार तृतीय लहर आशंका जनवरी 2022 आसपे कोरोनार तृतीय लहर फेब्रुआरी में शिखर छुईब और दैनिक मामला 1.5 लाख हो पारे एने आईआईटी कानपुर एक भयानक रिपोर्ट सामना को आसी रिपोर्ट में कोरोनार तृतीय लहर को नहीं किसी एभली दाबी कराଯାଇଛି आईआईटी कानपुर प्रोफेसर मणिन्द्र कुणाल दाबी କରିଛନ୍ତି ଯେ ଦେଶରେ କୋଭିଡ୍-19 ତୃତୀୟ ଲହର ଆସନ୍ତା ବର୍ଷରୁ ଆରମ୍ଭ ହୋଇପାରେ ଏବଂ ଫେବ୍ରୁଆରୀରେ ଏହା ପିକ୍କୁ ଯିବାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି ଫଳରେ ଦୈନିକ ମାମଲା 1.5 ଲକ୍ଷରୁ ଅଧିକ ଚିହ୍ନଟ ହୋଇପାରନ୍ତି ଦକ୍ଷିଣ ଆଫ୍ରିକା ଏବଂ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ଦେଶର ତଥ୍ୟକୁ ଅଧ୍ୟୟନ କରିବା ପରେ ଓମିକ୍ରନ୍ ଡେଲ୍ଟା ଭାରିଏଣ୍ଟରୁ 2 ଗୁଣ ଅଧିକ କ୍ଷିପ୍ର ଗତିରେ ବ୍ୟାପେ ତେଣୁ ପ୍ରତିବନ୍ଧକ ଲଗାଇ ଆକ୍ରାନ୍ତଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା ହ୍ରାସ ପାଇପାରିବ ବୋଲି ସେ କହିଥିଲେ परवर्ती खबर आतंकी भावी साधारण नागरिकों उपरकू गुलीमाड़ कले सुरक्षाकर्मी 13 मृत भारतर पूर्वोत्तर राज्य नागालैंड में शनिवार सन्धार एक भयंकर गुलिकांड घटना सामना को आसी सुरक्षाकर्मी गुलीमाड़ प्राय 13 जन साधारण नागरिक प्राण हराई नागालैंड सुरक्षा बाहिनी द्वारा आतंकवादी निरोधी ऑपरेशन में भूल तथ्य जो अनेक स्थानीय लोकों मृत्यु होती घटना जबान जड़े शहीद होती अनेक लोक आहत होती नागालैंड मना जिलार ओटिंग अंचल एभली घटना घटी रिपोर्ट मुताबक यह घटना पर ग्रामवासी राखी सुरक्षाकर्मी गाड़ी में निया लगे एवं स्थानीय अंचल उत्तेजना लागी रही सेपटे नागालैंड मुख्यमंत्री नेफ्यूरियो शांति लोकों को निवेदन करते घटनार अनुसंधान से एसआईटी गठन करते मुख्यमंत्री ट्वीट कर मन जिले ओटिंग साधारण नागरिकों हत्या घटना अत्यंत दुर्भाग्यजनक यह अत्यंत निंदनीय शोक संतप्त परिवार मुझे समबर्तना जनाऊे और आहत मान शीघ्र आरोग्य कामना करुछे परवर्ती खबर पुणी प्रधानमंत्री मन किणिले नीरज चोप्रा ओलंपिक्स जाभेलिन फिंगी स्वर्ण पदक जीति भारत पर गौरव आनी सुनापुआ नीरज चोप्रा सारा देश सलाम करथिबा बेले अनेक प्रशंसा करा भारत पर स्वर्ण पदक जीति केवल क्रीड़ाप्रेमी की साधारण जनता नुहे बर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत बहु बड़ बड़ नेता हृदय जीति से पुणी से निज कम समस्त प्रशंसार पात्र बनी एमतीक कम देखि प्रधानमंत्री ट्वीट करने को बाध्य होती सूचना मुताबक जाभेलिन खेलाड़ी नीरज चोप्रा अहमदाबाद में एक विद्यालय पहुंची सेठार से पिलामानकु भेटी समानकु जाभेलिन फिंगिबार कौशल शिखाइथिले एहा व्यतीत पिलामानकु फिटनेस टिप्स देई समानकर आवश्यकता विषय मध्ये अवगत कराइथिले एही समय एक वीडियो पे सोशल मीडिया रे भाइराल हेबा परे प्रधानमंत्री एथिरे निजर प्रतिक्रिया दैछन्ते से नीरज चोप्रा को पदक्षेपକୁ प्रशंसा करिसन्ते परवर्ती खबर सरकारी चाकरी पाइबाकू तमिल भाषा पास करने जरूरी तमिलनाडु सरकार लागू कले नुआ नियम एणिकी तमिलनाडु सरकारी चाकरी करने तमिल भाषा कृतकार्य होगा पड़ो जदि जड़े तमिल भाषा पास करें ना तेज सरकारी चाकरी पाइपर ना
तामिलनाडु सरकार राज्यर सरकारी सेवा और सरकारी उद्योग चाकरी पर तामिल भाषा परीक्षा देवा बाध्यतामूलक करछन्ते। एही परीक्षा 40% मार्क पाइबाकू राज्य सरकार बाध्यतामूलक करछन्ते। रिपोर्ट अनुसार डिसेंबर 3 शुक्रवार दिन राज्य सरकार ए संपर्क एक निर्देशनामा जारी करछन्ते। राज्य नियुक्ति बोर्ड द्वारा परिचालित प्रतियोगितामूलक परीक्षा उपस्थित थिबा समस्त प्रार्थी बाध्यतामूलक कराଯାଇଛି। राज्य अर्थमंत्री पलानीफेल त्यागराजन कहते जे परीक्षा योग्यता हासिल करने अतिकम 40% मार्क रखा बाध्यतामूलक कर नियुक्ति प्रक्रिया सरकारी विद्यालय छात्र छात्री गुरुत्व दिया। परवर्ती खबर 14 जन मृत्यु पर इंटरनेट बंद। नागालैंडर मन जिले में होता अभावनीय गुलिकांड घटना जड़े सुरक्षाकर्मी समेत 14 जन साधारण लोकों मृत्यु घटना आलोड़न सृष्टि करेছে। सेना पक्षर घटना को दुर्भाग्यजनक कहुआ उच्चस्तरीय तदंत निर्देश दिखाई। घटना पछरे जे दायी सेमानक विरुद्ध आईन अनुसार कार्यानुष्ठान ग्रहण कहुई। घटना पर कोहिमार हॉर्नबिल उत्सव को बातिल कर स्थानीय अंचल में इंटरनेट सस्पेंड कर। स्थानीय लोकों कहवा मुताबक शनिवार राति 4टार यह घटना घटी। नागालैंड मुख्यमंत्री नेप्यूटी रियो कोहिमा दिल्ली तुरंत कोहिमा फेरी आसिथिबा बेले जरूरीकालीन बैठक पर योजना रही। स्थानीय सूत्र अनुसार ओटिंकार केतेक 3 मजुरिया गोटे कोईला खणिरू पिकअप फ्यानचके फेरुथिबा बेले निरापत्ता बल सेमानक उपरकू गुली चलाइथिले। स्वाभाविक समय अनेक समय अतिबाहित होई जाइथिले सुधा गाँ को फेरिबाकू थिबा केतेक मजुरिया न फेरिबारु ग्रामवासी माने सेमानकू खोजिबाकू जाई गाड़ी रे सेमानकू देखिथिले। परवर्ती खबर लढुआ विमान मिराजर टायर चोरी। आईएफ स्टेशन रे पहुंचला चोर। गत नवेम्बर 27 तारिख में भारतीय वायुसेनार लढुआ विमान मिराजर टायर चोरी होता। उत्तर प्रदेश लखनऊ में बक्सीकाताला पेयरपेसरू ट्रक चके चौथपुर जाऊा बेले अधापाटू एपरी टायर चोरी घटना सामना को आसाला। यह चारिड़े हईचई सृष्टि होता। एवं लढुआ विमान टायर चोरी कर चोर धरा पड़ी। चोर खोद टायर नहीं आईएफ स्टेशन में पहुंची। एने उत्तर प्रदेश पुलिस सूचना दी। लखनऊ पुलिस कहवा मुताबक गतकाली तथा 4 तारिख दिन बक्सीकाताला वायुसेना स्टेशन को टायर धरी 2 जन व्यक्ति पहुंची जो कथित रूपे चोरी होता सूचना मिली। से स्थान रास्ता पार्श्व टायरटी मिलता उभय दाबी करते। एसत से ट्रक टायर भावी घर को नहीं कहते। उक्त टायरटी वायुसेना स्टेशन डिपोर और यह मिराज जेटर बोली वायुसेना पक्षर स्पष्ट कर। परवर्ती खबर केजरीवाल घर बाहर पशिले सिद्धू देले ओपन चैलेंज। पाखि आसुछि पंजाब निर्वाचन जोरसोर पड़ुछि प्रचार प्रसार। सबु दलर नेता माने जितिबा पई आरंभ कर सारे कसरत। आम आदमी पार्टी नेता माने पंजाब रे डेरा पकाइछन्ते। सेठरे माने एकाठी होई शासक दल को टार्गेट करुछन्ते। किछि दिन तले पंजाब अध्यापक विरोध प्रदर्शन सामिल होई सरकार को घेरिथिले। एबे केजरीवाल रणनीति को तांको ऊपर ही आपणाइछन्ते पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू। दिल्ली रे अतिथि शिक्षक धारणार सामिल होई अरविंद केजरीवाल को घेरिबा को चेष्टा करिछन्ते। से पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू आज अतिथि शिक्षक धारणार जोगदे केजरीवाल घर बाहर पशिछन्ते। एतिस दिल्ली आम आदमी पार्टी सुप्रीमो को से दैछन्ते ओपन चैलेंज। दिल्ली रे शिक्षक मानक पई से केते चाकरी जोगाई दैछन्ते बोली कांग्रेस नेता दिल्ली रे मुख्यमंत्री को पचारिछन्ते। वास्तव में केजरीवाल किछि दिन पूर्व कहिथिले जे पंजाब रे आप क्षमता को आसिले चुक्तिभित्तिक शिक्षक माने नियमित हेबे। एहाकू टार्गेट करी सिद्धू केजरीवाल को एभली प्रश्न पचारिछन्ते। परवर्ती खबर शिक्षक प्रार्थी को लाठीमाड़ निज सरकार को ही बाण मारे पूर्ण। उत्तर प्रदेश शिक्षक प्रार्थी को पुलिस आखिपुचा लाठीमाड़ कर 69,000 सरकारी शिक्षक नियुक्ति मामलें हेरफेर अभियोग लखनऊ में प्रार्थी मैंने गतकाली कैंडल शोभायात्रा करते। एतिक बेले पुलिस लाठीचार्ज करथिला। एपरिक प्रार्थी को रास्ता पर तले पकाई लातगोइठा मारिथिला। एथिरे अनेक प्रार्थी आहत होइछन्ते। ए भिडियो एबे भाइराल हेबा परे एहाकु नै जोर धरिछि राजनीति। ए घटना को नै निज सरकार को ही बाण मारिछन्ते बीजेपी नेता वरुण गांधी। बीजेपी सांसद वरुण गांधी ट्वीट करी कहिछन्ते एमाने मध्य भारत माता पिला छुआ एमानक कथा मानिबा तो दूरर कथा कि शुणिबा को मध्य प्रस्तुत नहंते। एहा उपरे समानक उपरे बर्बरतार सह लाठीमाड़ मध्य करा जाउछे। निज हृदय हाथ रखंत एवं भाबत जदि एमाने आपण मानक संतान होइथान्ते तबे तांको उपरे सेभली व्यवहार करिथान्ते कि योग्य पदवी सहित आपणक पाखरे खाली पदवी अच्छे तबे काहेकि नियुक्ति दिया जाउ नाही। परवर्ती खबर बारंबार नोटिस पर नीतीश देउना 80,000 कोटी हिसाब। बिहार नीतीश सरकार आर्थिक प्रबंधन में भारत महालेखा नियंत्रक तथा सीएच अनेक त्रुटि थिबा नै निज रिपोर्ट में दर्शाइछन्ते। सीएच तांको रिपोर्ट में कहिछन्ते 79,690 कोटी टंकार उपयोगिता प्रमाणपत्र नै बारंबार नीतीश सरकार को हिसाब मका जाउथले भी से हिसाब देउनांते। एते परिमाणर अर्थराशि केउठी पिनचक होइछे ता दीर्घतन हेप नीतीश सरकार हिसाब देउनथिबारु एहाकु नै सरकार आत्मसात करिथै पारंती बोली रिपोर्ट में कुहा जाइछे। एहासह डिसिप्लिन देउनथिबारु 9,155 कोटी अग्रिम राशिर हिसाब मिलपारे नाही। जापाई सीएच उद्वेग प्रकाश करिसेंते। ए बिल को गुरुवार दिन बिहार अर्थमंत्री और उपमुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद बिहार विधानसभा उपस्थापित करथिले। ए रिपोर्ट मुताबिक पाखापाखि 18,872 कोटी टंका राज्य सरकार निजर विभिन्न उद्योग गुडी को दैछन्ते। हेली अर्थ प्रदानर ऑडिट रिपोर्ट एपर्यंत राज्य सरकार प्रदान करि नाहंती।
परवर्ती खबर आम दल जितने प्रति महिला को मासक 1000 टंका दिज्व केजरीवाल गोवा निर्वाचन प्रतिश्रुति देते आम आदमी पार्टी संयोजक तथा दिल्ली मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल गोवा आप जितने प्रति महिला को मासक 1000 टंका दिज्व से कहते नाफिल्म एक जनसमावेश को संबोधित कर केजरीवाल कहते महिला गृह उद्धार योजन मासक 1500 रु 2500 टंका प्रदान कर 18 वर्ष अधिक प्रत्येक महिला को मासिक 1000 टंका दिज्व यह सबुठ प्रभावशाली महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम होब केजरीवाल कहते विरोधी को टार्गेट कर ସେମାନେ କହୁଛନ୍ତି କେଜରିୱାଲ ମାଗଣା ବାଣ୍ଟୁଛନ୍ତି ହେଲେ କରଦାତାଙ୍କ ପଇସାରେ ନେତାମାନେ ମାଗଣା ଲାଭ ଉଠାଉଛନ୍ତି ହେଲେ ସାଧାରଣ ଲୋକ କାହିଁକି ପାଇବେ ନାହିଁ ବୋଲି କେଜରିୱାଲ ପ୍ରଶ୍ନ କରିଛନ୍ତି ସେ କହିଛନ୍ତି ଯେଉଁମାନେ ଏହି ସହାୟତାକୁ ଆବଶ୍ୟକତା ଅନୁଭବ କରିବେ ନାହିଁ ସେମାନଙ୍କୁ ବାଦ୍ ଦିଆଯିବ परवर्ती खबर संसद टीवी आंकरिंग छाड़िले शिवसेना एमपी संसद टीवी एक शो आंकरिंग करुवा प्रियंका चतुर्वेदी इस्तीफा देते शिवसेना राज्यसभा सदस्य प्रियंका चतुर्वेदी मौसुमी संसदीय अधिवेशन निलंबित होगा पर से पदक्षेप नहीं विशृंखला आचरण पर प्रियंका समेत 12 जन एमपी को निलंबित कर तेज संसद टीवी आंकरिंग छाड़ानी प्रियंका राज्यसभा अध्यक्ष भेंकैया नायडू निकट को चिठी लिखिं से कहते अत्यंत मर्माहत था संसद टीवी मेरी कहानी शो आंकर भाव इस्तीफा देते संसद बलपूर्वक भाव मत निलंबन कर मो संसद टीवी जगह ना चाहूना जदि उक्त शो प्रति प्रतिबद्ध थी तथापि कार्यक्रम अब्याहति नेउछि अगस्ट पूर्व अधिवेशन में होता विशृंखला आचरण पर शीत अधिवेशन आरंभ प्रियंका समेत 12 जन राज्यसभा सदस्य को निलंबित कर परवर्ती खबर 2023 भारत में लंच हो 6G 2023 भारत में 6G लंच नहीं चर्चा आरंभ होलानी केतक जातीय गणमाध्यम एने चर्चा आरंभ होइछे तबे भारत में 5G लंच होई नथिबा बेले 6G लंच नहीं प्रश्नवाची सृष्टि होइछे विश्वर 58 देश में 5G कार्यक्षम होई सारिलानी भारत अनेक स्मार्टफोन निर्माता निचर 5G फोन लंच कर सारिलानी टेक्नोलोजी आम जीवन धारण में मानस जोगाजोग को सुगम करिछे अनेक काम पे सहजरे करि हेउछे इंटरनेट सेवा प्रगति चकु परस्पर मध्य जोगाजोग टंका देणनेण सह अनेक कार्य सहजरे होई तेज भारत में 5G नुहे 6G लंच हो केन्द्रमंत्री अश्विनी वैष्णव किछि दिन तले मंतव्य देते यहां चर्चा आरंभ होता परवर्ती खबर मध्य आकाश में विमान भितर है यात्री मृत्यु उड़ाण फेरवा बेले विमान मध्य जड़े यात्री मृत्यु होता बेले से विमानटी पुणी थे दिल्ली विमान बंदर को फेरी आसी सूचना मिली अमेरिका चौथी विमान दिल्ली विमान बंदर छाड़ार प्राय 3 घंटा पर जड़े यात्री मृत्यु होता यापर मेडिकल इमरजेंसी भाव में विमान को दिल्ली विमान बंदर को फेर अणाई विमान अवतरण करने विमान बंदर नियोजित थे डाक्तरी दल सेठारे पहुंची संपृक्त यात्री को जांच करते मृत्यु होता कथा सूचना देते जड़े अमेरिका नागरिक पत्नी अमेरिका फेरुवा बेले विमान भितर मृत्यु होइथिला एयर इंडिया फ्लाइट आई 105 रे घटना घटिछे परवर्ती खबर हु हु बढ़ी चली ओमिक्रॉन आक्रांतक संख्या राजस्थान 9 जन चिन्हट महाराष्ट्र पर राजस्थान चिन्हट हेले 9 जन ओमिक्रॉन आक्रांत 9 जन को मिसैबे भारत 21 रे पहुंचला ओमिक्रॉन आक्रांतक संख्या राजस्थान जयपुर 9 जन चिन्हट होइथिबा जणा पड़िछे यह पूर्व महाराष्ट्र 7 जन ओमिक्रॉन आक्रांत चिन्हट होइथिले नवेम्बर 24 रे नाइजीरिया म्युनिसिपालिटी अंचल को आसिथिले जण महिला निज भाई को भेटिबा को आसिथिबा 44 वर्ष वयस्क महिला तांका दुई छियो तांका भाई एवं दुई छियो पे ओमिक्रॉन वेरिएंट तर आक्रांत होइछन्ते काली संध्या नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी पुणेरु मिलिथिबा रिपोर्ट अनुसार ये 6 जन ओमिक्रॉन द्वारा आक्रांत होती अन्य जन आक्रांत पुणे बोली जमापड़ी यह पूर्व काली दिल्ली जन ओमिक्रॉन वेरिएंट आक्रांत चिन्हट होते परवर्ती खबर 160 ओमिक्रॉन मामला चिन्हट होबारु विदेशगत यात्री कटकणा लागू कला इंग्लैंड 160 ओमिक्रॉन मामला चिन्हट होगा पर संक्रमण विस्तार मंथर करने लगी ब्रिटेन समस्त विदेशगत यात्री प्रति प्री डिपार्चर कोविड-19 टेस्ट लागू करिछे एवं नाइजीरिया आसुथिबा समस्त यात्री होटेल क्वारंटाइन रे रहिबे बोली शनिवार स्वास्थ्य मंत्री साजिद जावेद कहते प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन कहते ओमिक्रॉन विस्तार प्रक मंथर करने लगी गमनागमन पर कटकणा आवश्यक ए भेरिएंटर संक्रमणशीलता और टीकार प्रभाव संपर्क में जानिबा लगी वैज्ञानिक मैंने कार्य करुछन्ते यूके हेल्थ सिक्योरिटी एजेंसी कही समुदाय सुनिश्चित ओमिक्रॉन मामला 160 को वृद्धि पाई स्वास्थ्य मंत्री जावेद कहते ओमिक्रॉन संक्रमण संपर्क में जानिबा परे गत सप्ताह संक्रमित तथ्यावली आम समीक्षा करुछु गमनागमन जो संक्रमण मामला वृद्धि पाउछि बोली आमर मन हेउछि।